good morning students i am going to dictate your first poem of your english reader book the english circle of 8th grade please open your first poem the cloud the poem the cloud written by Pressy pressey shelley he was a radical in his political and social views he was an english poet of the romantic period in the poem, Shelley invokes the idea of a cloud as an entity narrating her existence in various aspects. In other words, I want to say that the poet invokes her ideas about the clouds, their functions, their nature, circle, and about the circle of water regarding the circle of plant life. What the cloud do regarding the plants? In these things, we are.

फ्लावर्स के लिए शावर लेके आते हैं मींस बारिश लेके आते हैं रेन लेके आते हैं एंड दे ब्रिंग दियर वाटर फ्रॉम द सीज एंड द स्ट्रीम स्ट्रीम्स रिवर आई बियर लाइट शेड फॉर द लीव्स वेन लेट इन देअर डे ड्रीम्स नाउ द क्लाउड सेंग दैट आई बियर शेड मीन्स द क्लाउड गिव दम शेड छाओ देना वैन दे लेड नून डे ड्रीम्स नूनडे ड्रीम मीन्स जब वो आफ्टरनून में जब आफ्टरनून में जो फ्लावर्स होते हैं बर्ड्स होते हैं दे आर कंप्लीटली इन लेज़ी मूड इन स्लीपी मूड इन एन देव देयर इन नून डे ड्रीम्स एट दैट टाइम क्लाउड ब्रिंग दैम फॉर द शेड वो उनके लिए छाओ लेके आते हैं फ्रॉम माई विंग्स आर शेकन द ड्यूज दैट वेकन द स्वीट बर्ड्स एवरी वन when rocked to rest on their mother's breast now drops of the water drops of water fell from the cloud to awakening the sleeping birds which had gone to sleep on their मदर्स ब्रेस्ट इज इट क्लियर नाउ दीज आर बर्ड्स मीन्स स्मॉल फ्लार मतलब जो बर्ड कली होती है वो कली जो है अपनी मम्मा के पास होती है फ्लार के पास होती है वेन क्लाउड केम हेयर विद द ड्रॉप्स दे ऑल आर वेकनिंग फ्रॉम द स्लीप आई होप अप टू हेयर यू हैव टू क्लियर नेक्स्ट लाइन एज शी डांसिज अबाउट द सन एज शी अब डांसिज अबाउट द सन मीन्स जो वो फ्लावर्स होते हैं फ्लावर्स होते हैं बर्ड्स होते हैं दी नाउ बिफोर कम बिफोर द क्लाउड किम बादलों के आने से पहले जो फ्लावर्स होते हैं वो सन की सन के नीचे डांस कर रहे होते हैं नाउ आई वेल्ड द फ्रेल ऑफ द लैशिंग हेल वेल्ड इज ऑलरेडी गिवन टू यू मीनिंग होल्ड समथिंग टू यूज़ एज अ वेपन फेल विप लाइक डिवाइस क्लियर मीन्स वो उनके ऊपर क्या करता है हेल हेल जो होते हैं ओला एज आप पंजाबी में इसे बोलते हो गड़े पड़ना ठीक है तो नाउ द क्लाउड इज सेंग कि मैं उनके ऊपर गड़ों की बारिश करता हूँ ओलों की बारिश करता हूँ एक वेपन की तरह एक डिवाइस की तरह जो उनके ऊपर जाकर पूरी तरह से बजते हैं एंड वाइटन द ग्रीन प्लेन्स अंडर और मैं पूरा ग्रीन मैदान जो है वो वाइट कर देता हूँ And then again, I dissolve it in rain, and laugh as I pass in thunder. Thunder is, I only to, uh, um, thunder is. थंडर होता है गरजना रेन बारिश लाइटनिंग होता है बिजली बिजली का कड़कना थंडर स्टॉम होता है बारिश के साथ साथ तूफान आना नाउ द मीनिंग ऑफ दिस टू लाइन्स द लाउड साउंड ऑफ थंडर इज द लाफ्टर ऑफ द क्लाउड ठीक है बादलों का गरजना उनकी उनका जो है वो लाफ्टर होता है इन इट्स इन दीज लाइन्स द क्लाउड सो हिज सेवरल एक्टिविटीज लाइक ही ब्रिंग द फ्रेश शावर्स फ्रॉम द दी फ्लावर्स Then he give them shade, then he give them a uh, dew drops to them to waken them. Then afterwards he gave them hail, hailstones, then he throw them uh, hailstones on them to whiten the green plains. In this way he again dissolves in rain. Now move on your next page. I sift the snow on the mountains below and their great pines gone. गेस्ट गेस्ट मीनिंग इज ऑलरेडी गिविन यूर बुक फील्ड विद हॉरर एंड सरप्राइज नाओ वट इज़ दैट आई सिफ्ट होता है छानबीन करना ठीक है स्नो ऑलरेडी यू नो दैट ऑन द माउंटेन्स बिलो नाओ द क्लाउड वॉन्ट टू से दैट जैसे गड़े पड़ते हैं वैसी बर्फ गिरती है नाओ द क्लाउड वॉन्ट टू से आई सििफ्ट स्नो ऑन द माउंटेंस माउंटेन्स के ऊपर मैं स्नो फ्लेक्स ठीक है स्नो फ्लेक्स फेल फेल फ्राम द क्लाउड ऑन माउंटेन्स बिलो वैन द ग्रेट पाइन ट्रीज ग्रोइंग ऑन माउंटेन्स आर हिट बाई स्नो फ्लेक्स ठीक है पाइन क्या होता है पाइन ट्री होते हैं पाइन देर इज़ ए ट्री एंड ग्रोन होता है कहारना गैस होता है हॉरर विद हॉरर एंड सरप्राइज़ जो पाइन ट्रीज होते हैं उनके जो पत्ते होते हैं वो काफ़ी तीखे और नोकीले होते हैं तो जो क्लाउड है वो कह रहा है कि मेरी बर्फ जब इन पत्तों पे पड़ती है माउंटेंस पे पड़ती है एट दैट टाइम ऑल द स्नो फ्लेक्स कवर द पाइन ट्री ग्रोनिंग एंड हिट हिट दैम विद पेनफुली सरप्राइज

ए फोर गाइड्स द क्लाउड इन द आर्म्स ऑफ स्ट्रॉम नाव नेक्स्ट इज लाइटनिंग माई पायलट सिट्स रहा है कि जो लाइटनिंग है बिजली का कड़कना वो क्या है मेरी पायलट है जो मेरी ऊपर बैठी है इन कैरवन अंडर इज फैक्टर द थंडर इट स्ट्रगल्स एंड हॉल्स एज एट फिट्स नाउ जो बिजली है वो कड़कती है मुझे पूरी तरह से गाइड कर रही है बिजली का कड़कना थंडर आना मेरा गरजना मेरा स्ट्रगल करना हाउल्स होता है हाउल्स इज देयर टू मेक अ लोंग साउंड टू मेक अ लोंग साउंड ये सारी आवाज़ें जो मैं कड़कता हूँ जो मैं गरजता हूँ दैट इज़ कौन करता है लाइटनिंग करती है लाइटनिंग इज माई पायलट विच इज सिट ऑन मी ओवर अर्थ एंड ओशियन विद जेंटल मोशन दिस पायलट इज गाइडिंग मी आई होप यू हैव क्लियर ओवर द अर्थ मीन्स बादल कह रहा है कि चाहे मैं अर्थ के ऊपर से जाऊँ चाहे ओशियंस के ऊपर से इन माई जेंटल मोशन फास्ट मोशन बट द पायलट इज ऑलवेज गाइडिंग मी पायलट हु इज दैट लाइटनिंग ल्यूअर बाय द लव ऑफ द जिन दैट मूव इन द दैप्स ऑफ द पर्पल सी नाउ अगेन दिस इज द लाइनिंग इज मीनिंग दैट लाइटनिंग सिट्स ऑन हाई

विद द स्पिरिट ऑफ ड्वेल इन द डैप्थ ऑफ द ओशियन जो लाइटनिंग में है, उसकी जो स्पिरिट है वो पूरी तरह से ओशन की डैप्थ्स में मतलब कि उसकी स्पिरिट है वो लाइक कर रही है ओशन की डैप्स को उसकी गहराई को लाइक कर रही है अर्च दैट बाई लव लाइटनिंग फ्लैशिज ओवर स्ट्रीम्स एंड रॉक्स दिस इज़ द नेक्स्ट लाइन इज़ दैट कि वो पर्पल सीमीज समुद्र के ऊपर से गुजरती हुई उसकी गहराई को बहुत लाइक कर रही है उसको लव कर रही है ओवर द रिल्स एंड द ट्रेज एंड दिल्स ओवर द लेक्स एंड द प्लेन्स नाउ हेयर इज मीनिंग ऑलरेडी गिवन यू रिल्स इज हेयर शैलो चैनल्स कट बाई वाटर ओवरलोक एंड क्रेज हाई स्टीप रफ मैसेज ऑफ रॉक मीन्स अगेन जहाँ जहाँ से बादल गुजरते हैं जहाँ जहाँ पे बादल होते हैं बिजली कड़कती है दैट इज़ द मीनिंग ऑफ दिस लाइन अर्ज बाय द लव लाइटनिंग फ्लैशिज जो बिजली कड़कती है लाइट जो भी फ्लैश डालती है बार बार बिजली फ्लैशिज डालती है ओवर द स्ट्रीम्स रॉक्स ओवर हिल्स एंड लेक्स एंड ओवर plains clear hills lakes plains rocks whenever he dream under mountain or stream the spirit he loves remains and i all the while bask in heaven's blue smile whilst he is dissolving in rain again all this time the cloud enjoys the warmth of the blue sky take the meaning of these lines the cloud completely enjoys the atmosphere of the cloud warmth of the ब्लू स्काई ब्लू स्काई हैवन ब्लू स्माइल मीन्स ब्ल्यू स्काई वाम थ्यूमन वाम्थ ऑफ ब्ल्यू स्काई एंड मीन्स सिटी बजाना इज ही डिस इन रेन मतलब इंजॉय कर रहा है इस चीज़ को बिजली अपनी बिजली का कड़कना उसका गरजना थंडर थंडर स्टॉम एवरीथिंग हीज इंजॉय एंड अगेन ही डिसोल्विंग इन रेन नेक्स्ट स्टेंजा द ऑर्बिट मेडन विद वाइट

इन्होंने स्फेरिकल वर्ड दिया है मीन्स गोला ठीक है राउंड शेप मैडन वैसे होता है अनमेरिड यंग गर्ल बट हेयर इज वी हैव टेक अ मीनिंग प्रथम फर्स्ट विद वाइट फायर लेडन होम मॉडल्स कॉल द मून नाउ अब वो कह रहा है क्लाउड कह रहा है कि नाउ एक राउंड शेप का मतलब राउंड शेप किसे बोल रहा है वो मून को बोल रहा है वाइट फायर लेडन मतलब वाइट फायर मतलब जो मून है वो वाइट कलर का होता है उसकी वाइट रोशनी होती है तो क्लाउड ने उसको क्लाउड ने उसको एज ए वाइट फायर पॉइंट ने उसको एज ए वाइट फायर प्रेजेंट किया है कि जो अब है मेरे बादलों के बीच से जो मून है वो अब वो दिखाई दे रहा है मेरे पीछे जो है मेरे बादलों मेरे पीछे मून है द ब्यूटिफुल वाइट मून ग्लिड्स ओवर द सर्फेस ऑफ द क्लाउड दैट इज द एग्जैक्ट मीनिंग ऑफ दिस लाइन द ब्यूटिफुल वाइट मून ग्लाइड्स शाइन करना ओवर द सर्फेस ऑफ द क्लाउड एट सर्टन प्लेसिस ग्लिड्स ग्लिमरिंग माई फ्लीज लाइक फ्लोर बाय द मिड नाइट ब्रीज स्टून ठीक है स्टून स्प्रेड फ्लीज द वुली कवरिंग ऑफ अ शीप ठीक है जो फ्लीज जो शीप uh, के ऊपर जो उसको कवर किया होता है वुल का वो चीज़ बोला है फ्लीस एट सर्टन प्लेसिस देर आर ओपनिंग और होल्स इन द सर्फेस ऑफ द क्लाउड दो दीज गेप्स एंड ओपनिंग्स आर शोर डेम टू लाइक बाय मिड नाइट ब्रीज मतलब रात को जो हवाएं चलती हैं ठीक है, है? पूरी तरह से वो आसमान में जो ठंडी ठंडी हवा चलती है जब हमारे क्लाउड्स होते हैं यहाँ पे ठंडी ठंडी हवा चलती है हमें वो वेदर बहुत अच्छा लगता है तो जो पॉइंट है क्लाउड के माध्यम से ये बताना चाहता है कि जो बीच बीच में मून निकलता है ठंडी ठंडी हवा चलती है इट इज़ कंप्लीटली अ वेरी ब्यूटिफुल सीन एंड वेर एवर द बीट हर अनसिन फीट विच ओनली द एंगल्स हीयर मे हैव ब्रोकन द वूफ ऑफ माई टेंट्स थिन रूफ वूवन वूफ वूवन फैब्रिक मीन्स क्लाउड जो है कह रहा है कि उसका मुझे बार बार बीच में से देखना फिर उसका डक जाना फिर उसका बाहर आ जाना ठीक है विच ओनली द एंगल्स हीयर जो विंड है जो हवा चल रही है मुझे वो सुनाई दे रही है बार बार मून का मेरे बादलों की पीछे छुप जाना बाहर निकल आना इट्स अ वेरी इन्जॉयमेंट मूवमेंट फॉर मी मे हैव ब्रोकन द वूफ ऑफ माई टेंट्स थिन रूफ इट मीन्स ऑफ दिस लाइन कि जो बार बार मून है, है, है बाहर आता है छिप जाता है बाहर आता है छिप जाता है वो मेरी जो रूफ़ है क्लाउड की जो रूफ़ है उसके बीच होल कर रहा है ठीक है बीच बीच में कई बार बादल थोड़े थोड़े होल्स में होते हैं तो वो क्लाउड उस चीज़ को शो कर रहे हैं कि दैट द देयर आर ओपनिंग होल्स इन द सर्फेस ऑफ द क्लाउड तो बीच बीच में वो मेरे टेंट को रूफ को मेरी छत को बीच बीच में से ब्रोकन कर रहा है तोड़ रहा है क्लियर नाउ कम ऑन नेक्स्ट पेज द स्टार्स पीप बिहाइंड हर एंड पीर एंड आई लव टू सी दैम विल एंड फ्ली ठीक है क्लियर नाउ विल मीनिंग इज दैट अ स्टेट ऑफ कन्फ्यूजन ठीक है फ्ली मीनिंग इज दैट टू रन अवे ओके प्योर मीनिंग इज दैट लुक क्लोजली बिकॉज यू कैनोट सी वेल लुक क्लोजली बिकॉज यू कैनोट सी वेल द मीनिंग ऑफ दिस लाइन जो क्लाउड है वो स्टार्स का बीच बीच में उसको आना उनको देखना जो क्लाउड है वो बहुत खुश हो रहा है ये चीज देख के ठीक है द क्लाउड लाफ्स टू सी द स्टार्स विलिंग ठीक है विलिंग मैंने आपको ऑलरेडी टोल्ड यू स्टेट ऑफ कन्फ्यूजन विलिंग एंड फ्ली मीन्स द क्लाउड लाफ्स टू सी द स्टार्ज व्हीलिंग एंड फ्लिंग लाइक स्वैम ऑफ गोल्डन बीज ठीक है स्वैम ऑफ गोल्डन मीन्स अ ग्रुप ऑफ गोल्डन ग्रुप ऑफ़ गोल्डन बीज को हम क्या बोलते हैं स्वैम हेयर इज़ अ कोलेक्टिव नाउन तो वो कह रहा है कि उसको बहुत अच्छा लग रहा है जो स्टार्स उसके बीच बीच में से बार बार बाहर निकलने जाते हैं चमकना चाहते हैं आकाश में लेकिन वो मेरी वजह से बाहर नहीं आ पा रहे कन्फ्यूज़ हो रहे हैं सो दिस इज़ वेरी Very good scene for me to enjoy that I like it very much. When I widen the rent in my wind built tent, till calm the rivers, lakes, and seas, like stripes of the sky, fallen though on though me on high, are each paved with the moon and these. Now, sometimes. दीज ओपनिंग्स बिकम वाइडर ठीक है हेयर इज अ मीनिंग ऑफ वाइडन वाइडन मीन्स वाइडर कई बार मेरी जो बीच में ओपनिंग्स है छोटी छोटी मेरे क्लाउड्स uh, के अंदर से देखने की जो जगह है वो कई बार बहुत ज़्यादा वाइड हो जाती है बड़ी हो जाती है एंड देन द रिफ्लेक्शंस ऑफ द मून एंड द स्टार्स आर सीन इन द रिवर्स एंड लेक्स बिलो क्लियर नाउ क्लाउड क्या बोल रहा है पॉइंट वॉन्ट टू से दैट थ्रो द क्लाउड कि जो मेरे बीच में होल्स बन जाते हैं कभी कभी जो वो इतने बड़े हो जाते हैं कि मून और स्टार्स अपनी जो शेडो है अपनी जो रिफ्लेक्शन है वो रिवर्स में लेक्स में और सीज में देख पाते हैं देयर आर समीज आर द सम ऑफ द फाइनेस्ट लाइन्स इन द पॉइंस

रिवर्स पे लेक्स पे सीज पे तो वो कह रहा है कि ऐसा लगता है कि ऊपर से स्ट्राइप्स जो हैं वो नीचे गिर रही हैं स्काई फैलन स्काई फैलन थ्रो मी ऑन हाई आर ईच पेव्ड विद द मून ठीक है वो कह रहा है कि मून की हर रोशनी के साथ मुझे ऐसा लगता है कि जैसे मैं बहुत उच्च ऊपर ऊपर जा रहा हूँ और वो उनकी जो रोशनी है वो नीचे नीचे आ रही है ऑन नेक्स्ट टेंजा आई बिंड द सन्स थ्रोन विद अ बर्निंग जोन

मैंने अपने अपने एरिया से अपने थ्रो अपने से थ्रोन सन को बांध दिया है उसके ही बर्निंग जोन में और मैंने मून को भी उसके ही एरिया में बांध दिया है इन द ग्रिडल ऑफ़ पर्ल मतलब जो चांद है वो मोती की तरह दिखता है उसकी रोशनी ग्रिडल होता है रोशनी चमकना तो वो कह रहा है कि सूरज को मैंने उसकी ही आग में बांध दिया है और मून को मैंने उसके ग्रिडल ऑफ पर्ल में बांध दिया है द वेल्कैनोज आर डीम एंड द स्टार्स रियल एंड स्विम ठीक है जो वेल्कैनो है वो डिम हो गए हैं थोड़े से शांत हो गए हैं एंड द स्टार्स रील एंड स्विम स्टार्स भी मेरे पीछे ही मेरे बादलों के पीछे यानी कि बादल के पीछे वहीं पे लाइन बनाए हुए हैं और तैर रहे हैं When द विल विंड माई बैनर अनफ्रल ठीक है when, when, when winds means, जब हवा चलती है बहुत तेज़ आंधी आती है विल आई all told यू दिस इज़ अ सम टाइप ऑफ स्टेट ऑफ कन्फ्यूजन बट देर अगेन डबल मीनिंग विल विंड देर इज़ अ कम्बाइंड मीनिंग बहुत तेज हवा चलती है माई बैनर अनफ्रल मीन्स जो मेरा बैनर है मैंने स्टार मून और सन को जो बैनर दिया है वो थोड़ा सा अपनी जगह से हिल जाता है फ्रॉम केप टू केप विद अ ब्रिज लाइक शेप केप हेयर इज मीनिंग इज गिवन अ पीस ऑफ हाई लैंड दैट स्टिक्स आउट इंटू द सी हेयर अ पीस ऑफ हाई लैंड छोटा सा धरती का टुकड़ा जो काफी हाई लैंड में है स्टिक आउट इंटू द सी आईलैंड जो आपने सी पे देखे होंगे उसकी बात कर रहा है फ्रॉम केप टू केप विद अ ब्रिज लाइक शेप ओवर टोरेंट सी वो कह रहा है कि केप टू केप जो आइलैंड बने होते हैं समुंदर में ठीक है मैं ब्रिज की तरह उनको पार करता जा रहा हूँ ब्रिज लाइक शेप जो सी पर आइलैंड्स बने हुए हैं आई हैव टू पास इट आउट देयर एंड सन बीम प्रूफ आई हैंग लाइक अ रूफ ठीक है सन बीम सूरज की रोशनी होती है सूरज का चमकना आई हैंग लाइक अ रूफ में एक छत की तरह उस पर लटक गया हूँ द माउंटेंस इट्स कॉलम्स भी माउंटेन्स भी अपनी लाइन में लगे हुए हैं द ट्रिम्पल्थ अर्ग थ्रो विच आई मार्च विद होरिकेन फायर एंड स्नो ठीक है अगेन वो कह रहा है कि मेरा जो है पैटर्न अभी भी चल रहा है एज अ अर्ग ट्रिम्पथ विजयी एंड द आई मार्च क्लियर विद हेल्क फायर एंड स्नो मतलब वो अभी भी अपना पैटर्न बता रहा है क्लाउड कि मैं यहाँ पे मार्च कर रहा हूँ मैंने सभी को बांध दिया है विद लाइक अल्कैन फायर एंड स्नो मतलब जैसे जैसे वो अपना पैटर्न चल रहा है किसी को शेड दे रहा है किसी को बारिश दे रहा है किसी को किसी के ऊपर वो ओले बरसा रहा है किसी के ऊपर वो बर्फ़ फेंक रहा है तो कह रहा है अभी मैं अपने अपने मार्च के अकॉर्डिंग मैंने अपने मार्च के अकॉर्डिंग सभी को बांध दिया है वेन द पावर ऑफ द एयर आर चेंज टू माई चेयर इज़ द मिलियन कलर्ड बो ठीक है वो कह रहा है कि पावर ऑफ द एयर वैन द पावर ऑफ एयर आर चेंज टू माई चेयर ठीक है ना जब तक कि बहुत तेज हवा पावर ऑफ एयर बहुत तेज आंधी आकर मेरी चेयर को नहीं हिलाती मुझे चेंज से नहीं हिलाती इज़ द मिलियन कलर्ड बो दट इज दिस इज़ द मीनिंग ऑफ रेमबो मिलियन कलर्ड बो मीन्स द रेमबो द मैनी कलर्ड रेमबो इन द स्काई इज़ लाइक अ डेकोरेट आर्क अंडर विच द विकोरियस क्लाउड टू पास लाइक ए कॉन्क्यूर रीटिंग फ्रॉम हिज एक्सप्ल एज आई टोल्ड यू थ्रिम्प्थ इज अ विक्टोरियस ठीक है जो रेनबो होती है वो आ जाती है और वो पूरे एरिया को कवर कर लेती है विद हीज डेकोरेटेड एज आई टोल्ड यू द मैनी कलर्ड रेनबो इन द स्काई इज़ लाइक अ डेकोरेटेड आर्क अंडर विच द विक्टोरियस क्लाउड इज टू पास लाइक अ कॉन्क्योर रिटर्निंग फॉर्मेट्स इक्सप्लिट्स नाउ द स्फेयर लाइक अब फायर अबव इट्स सॉफ्ट कलर्स वोव वाइल्ड द मोस्चर अर्थ वॉज लाफिंग बिलो ठीक है अब वो कह रहा है कि जब इतनी तेज़ आंधी चलती है बारिश के बाद रेमबो निकलती है मैनी कलर्स आर फ्लॉइंग इन द स्काई देन जो अर्थ मोस्ट ठीक है जो अर्थ गिली गिली अर्थ होती है वो हंस रही होती है वो नीचे हंस रही होती है मुझ पर हंस रही होती है नेक्स्ट टाइमजा आई एम द डॉटर ऑफ अर्थ एंड वाटर एंड द नर्शलिंग ऑफ द स्काई नाउ अब क्लाउड क्या कह रहा है कि मैं किसकी डॉटर हूँ आई एम द डॉटर ऑफ द अर्थ एंड वाटर मैं धरती और पानी की डॉटर हूँ विच इज़ नर्सलिंग ऑफ द स्काई जो स्काई पे पूरी तरह से चमकती है अपना राज रखती है आई पास थ्रो द पोर्स ऑफ द ओशन एंड shores, आई चेंज बट आई कैनोट डाई वो कह रही कि मैं अपने पोर्स को अपनी बारिश को अपनी ड्यू ड्रॉप्स को ओशियन से शोर से लेके आती हूँ ठीक है मैं बार बार अपना रूप चेंज करती हूँ पर मैं कभी भी नहीं मरती फॉर आफ्टर द रेन वेन विद नेवर अ स्टेन द पेवलियन ऑफ हैवन इज बेयर वॉट इज द मीनिंग ऑफ दिस लाइन मीनिंग ऑफ दिस लाइन कि जब बारिश नहीं हो रही होती फॉर आफ्टर द रेन बारिश के बाद वेन विद नेवर अ स्टेन ठीक है ना जब अभी तक वो सारा गीला गीला ही होता है देन दिस इज अर्थ इज लुक लाइक वन ठंडी ठंडी हवा चल रही होती है एवरीथिंग इज नीट एंड क्लीन एंड फ्रेश द एयर इज वेरी फ्रेश सो क्लाउड वॉन्ट टू से दैट वेन देयर इज नो रेन आफ्टर द रेन आई हैव अ बेयर मेरे पास एक बेयर आ जाता है दैट द अर्थ इज लुक लाइक अ हैवन कम हो नेक्स्ट पेज एंड द विंड एंड सन बीम्स विद दियर कॉन्वैक्स ग्लीम्स ठीक है कॉन्वैक्स कर्विंग आउट बिल्टअ अप द ब्लू डोम ऑफ एयर आई साइलेंटली लाफ एट माई ओन सेंट ऑफ सेंट ऑफ होता है बेटा माउटमेंट बिल्ट इन मेमरी ऑफ संबंध जब मरने के बाद किसी की मेमरी में कुछ बनाया जाता है uh, वैसे सेंट ऑफ वो होता है कि किसी की डेथ हो गई है तो उसको जहाँ पे रखा जाता है लाइक सम टाइप ऑफ कब्रिस्तान तो वहाँ पे जो माउटमेंट वगैरह बनाया बनाए जाते कुछ चीज बनाई जाती है किसी के मेमोरी में, में उसको सेंटअप कहते हैं द क्लाउड इज टेलिंग दैट वैन द रेन हैज स्टॉप्ड एंड द स्काई हैज़ बिकम बेयर द क्लाउड साइलेंटली लाफ्स ऐट ही इट्स ऑन डेथ ठीक है वो साइलेंटली अपनी ही डेथ पर लाभ करता है कैसे लाभ करता है कि अभी आसमान में कोई क्लाउड नहीं है सन बीम्स आर देयर बहुत ठंडी ठंडी हवा चल रही है नो रेन इज़ देअर ग्लीम शाइन है वहाँ पर एवरी थिंग इज नीट एंड क्लीन ठीक है ब्ल्यू डोम ऑफ एयर में जो आकाश है वो पूरी तरह से ब्ल्यू है नीट एंड क्लीन है तो एट दैट टाइम क्लाउड इज़ नो दियर सो जो क्लाउड है वो कह रहा है कि मैं साइलेंटली अपनी ही डेथ पे लाफ करती हूँ अपनी ही डेथ पे हंसती हूँ लाइक अ चाइल्ड ठीक है एंड आउट ऑफ द कैरबंस ऑफ रेन लाइक अ चाइल्ड फ्रॉम द वोम्ब लाइक अ गोस्ट फ्रॉम द टोम्ब आई रज एंड अनबिल्ड इट अगेन अभी वो क्या कह रहा है कि मैं परमानेंटली डेथ नहीं हुई है मेरी परमानेंटली डेथ नहीं हुई है आई साइलेंटली लाव्स इट्स ओन डेथ अमर्ज वंस अगेन अमर्ज वंस अगेन मीन्स मैं फिर से वापस आऊँगा मैं फिर से बारिश करूँगा मैं फिर से इन सब को अपने एरिया में ले लूँगा अमर्ज वंस अगेन लाइक अ चाइल्ड फ्रॉम द वोम्ब लाइक अ गोस्ट ठीक है वोम्ब जो बेबी आता है न्यू बॉर्न बेबी आता है लाइक दैट लाइक अ गोस्ट फ्रॉम द थोम टोम मीन्स लाइक गोस्ट फ्रॉम द थोम जो uh, बूथ आते हैं थोम में से टोम में से एंड कवर्स द स्काई एंड अगेन आई कवर द स्काई आई अगेन अराइज एंड अनबिल्ड अगेन आई अगेन कम टू बैक टू कवर द ऑल थिंग्स डियर स्टूडेंट्स दिस इज़ द पॉइम ऑफ योर एट्थ ग्रेड विच आई रीड इट to you please revise it at once at home and try to cover it by on yourself thank you have a nice day